चलो आज स्कानिया की कुछ ज़रूरी सेटिंग्स और बता देता हूँ। उस वीडियो में हमने कुछ सेटिंग बताया था, कुछ बच गई थी, तो आज और पुनः से बता दे रहा हूँ। देख लीजिए इसका रहेगा और इससे हम सेटिंग वोटिंग कर सकते हैं। देख रहे हैं, इससे हम सेटिंग, ये बटन दिख रहा है इसे ना, पहले यहाँ पे ऐसे करिए। ये देख रहे हैं 3 चीज़ दिखाई दे रहे हैं। एक में देखिए इसमें सेटिंग है, रिंच पाना दिख रहा है, रिंच पाना जैसे दिख रहा है ना, सेटिंग है। इसके बाद ये देखिए मीटर जैसे निशान दिख रहा है और स्टीयरिंग जैसे निशान दिख रहा है आपको ना। इसके बाद एक गाड़ी का निशान दिख रहा है, इसमें वार्निंग दिखाता है, ठीक ना। वार्निंग मतलब कोई भी आपके इसमें फॉल्ट आएगा तो ये दिखाएगा, ठीक ना। और सबसे ऊपर परफॉर्मेंस मोड, जो गाड़ी का जो निशान है वो सबसे ऊपर परफॉर्मेंस मोड है, वार्निंग है। किसी भी प्रकार की फॉल्ट यदि आपकी गाड़ी में आती है तो इसके लिए वो दिखाता रहता है। सही। देखिए डिफेंसर लॉक है, मतलब जिसको 4 व्हील कहते हैं। 4 व्हील देखिए यहाँ है 4 व्हील। इसको जब हम लगा देंगे वहाँ देखिए लग गया, यहाँ भी निशान आ जाता है 4 व्हील का और वहाँ भी लग जाता है। देखिए ये लाइन के बीच में लग गया है, 2 4 व्हील लगता है। एक बार और लगा दी, इसमें आप स्टीयरिंग नहीं काट सकते हैं, लॉक हो जाते हैं। लिप यहाँ कर रहा है, ठीक है। चलिए, और दूसरी से ये स्टीयरिंग है ना, इस देख रहे हैं स्टीयरिंग वाला में ये स्टार्ट करते हैं पुनः से। देखिए जो आपका डिफेंसर लॉक हो गया था ना, डिफेंसर लॉक आप समझ लिए। अब इसमें देखिए, अब स्टीयरिंग वाला जो है, ये वाला दिख रहा है स्टीयरिंग का निशान, इसमें आप जाइए, इसमें देख लीजिए। देखिए 7 है इसमें, 2 4 7 ऑप्शन है इसमें। 7 में से पूरा देख लीजिए। ऊपर में इसमें किलोमीटर आपका दिखा रहा है, ठीक ना। जो स्टीयरिंग है डिफेंसर लॉक के बगल में 4 व्हील वाला जो निशान बना है उसके बगल में जो है स्टीयरिंग है, वहाँ पहले किलोमीटर बताया गया कि आपकी गाड़ी कितने किलोमीटर बढ़ता घटता रहता है। जैसे गाड़ी चल देगी थी, अभी 0 है, खड़ी है गाड़ी 0 है। इसके नीचे देखिए क्रूज कंट्रोल है, जो ये हाथ का एक्सीलेटर है ना, ये वाला हाथ का एक्सीलेटर है, उसका उसमें दिखाता है, उसकी सेटिंग है। और उसके नीचे चले जाइए आप, ट्रिप मीटर है, इससे कोई ज़्यादा लेना देना आपको कुछ नहीं है, बस ये सेटिंग के हिसाब से चलता है। फ्यूल एवरेज है कि 15 लीटर प्रति आवर के, यहाँ देखिए दिखाया है ना, 15.6 लीटर प्रति आवर लगभग खाता है। और 100 किलोमीटर जाने में 44 डी लगभग हमें दिखाया। अभी सेटिंग से बढ़ता घटता रहता है, इससे बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं है। यहाँ देखिए फ्यूल ओवरव्यू है कि आपकी गाड़ी चलने में इतना डीजल खाई है। टीओटी में 31,665 लीटर खाई है, आइडल में 4,020 लीटर इतने खाई है, पीटीओ उठाने में इतना लीटर खाई है, ठीक ना। अब इसके बाद ये देखिए रनिंग आवर इतने, मतलब 2019 चली है, चलने में लगा है। आइडल में 920 घंटा लगा है, घंटे का बताता है कितना चली है। पीटीओ उठाने में 47.48 मिनट लगा है। तो देखिए ड्राइविंग स्कोर, इससे भी आपको कोई नहीं लेना है ना। अब देखिए स्टीयरिंग वाले में आप चले जाएंगे, फर्स्ट पहले से चालू करते हैं। फर्स्ट में फ्यूल कंजम्पशन बताएगा कि आपका ये फ्यूल कंजम्पशन है, और बैटरी वोल्टेज बताएगा 28 इतने बचा है, जितना रहेगा बैटरी का वोल्टेज इसमें बताएगा। इसमें ब्रेक प्रेशर बताएगा, देखिए यहाँ से हम कर रहे हैं, यहाँ से खिसका रहे हैं। इसके बाद ऑयल प्रेशर बताएगा, इसमें फ्यूल का डीजल बताएगा कितने % आप में बचा है। और देखिए एडब्ल्यू नीचे जितना बचा है, इसमें रेंज बताएगा कितने किलोमीटर, कितने लीटर में कितने किलोमीटर जाएगी। बस यही जरूरी सेटिंग किया। थैंक यू दोस्तों।